ओ, अरे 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 भाई, भीड़ तो इतना नहीं है लेकिन ये तो, ये देख लो, ये जो बीच बना है ना, ये सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब करता है। जो बीच में नॉर्मली गार्डन टाइप का बना दिए, इसका कोई यूज़ ही नहीं लगता है मेरे को। अरे यार, ये रॉन्ग साइड से कहाँ आ रहे हैं यार, ये रॉन्ग साइड से आते हैं, जबकि आगे से ही वो टर्निंग है, वहाँ से नहीं आएंगे भाई। और ये हमारा एसबीआई का मंगला ब्रांच, और यहाँ पे सामने में भी मॉल है हमारे पास, मतलब मॉल है, नॉर्मल सिटी मॉल, 36 मॉल भी बोलते हैं उसको।